तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके फ़ोन में कॉल आने पर या कॉल जाने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है, तो आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो आप लोगों को इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना है। आपका कोई भी फ़ोन हो, ये सब सेटिंग मैं जो बताने वाला हूँ सब फ़ोन में काम करेगा। तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अभी तक आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिख जाता है, नहीं तो आपके फ़ोन में ऐप का ऑप्शन दिखेगा, तो इसी पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपको यहाँ पर ऐप सेटिंग या फिर ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको ऐप सेटिंग पर करना है क्लिक। तो आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर के नाम से भी हो सकता है या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से भी हो सकता है या फिर ऐप सेटिंग के नाम से हो सकता है। तो आपको ऐप सेटिंग पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करते हैं क्लिक तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड जैसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट का ऑप्शन आता है, तो इसी पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पर करते हैं क्लिक तो यहाँ पर आप लोगों को नीचे का ऑप्शन दिखेगा फोर्सेस स्टॉप करके ओके कर देना है। जैसे ही आप लोग फोर्सेस स्टॉप करके ओके करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर स्टोरेज कैचेस का ऑप्शन दिखता है, इस पर करना है क्लिक एंड यहाँ पर क्लियर स्टोरेज करके ओके कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लियर स्टोरेज करके ओके करेंगे तो आपको बैक आ जाना है। जैसे ही आप लोग बैक आएंगे तो अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो आपको फिर से अपने सेटिंग को ओपन करना है एंड आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क। तो आप लोगों को सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पर करते हैं क्लिक तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा एंड आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा आपका जिस भी आप फ़ोन में सिम लगाए हुए हैं, वन वाले में लगाए हैं तो वन पर करना है क्लिक और टू वाले में लगाए हैं तो टू पर करना है क्लिक। मैं टू पे लगाया हूँ तो मैं टू पर करता हूँ क्लिक। जैसे ही मैंने किया क्लिक तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर अपने परफेक्टेड मोबाइल नेटवर्क टाइप का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप लोगों को 4G या 5G भी सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप लोग सिलेक्ट करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दिखता है चूज नेटवर्क पर करना है क्लिक एंड यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क को ऑफ करके आप लोगों को ओके कर देना है एंड आपका थोड़ा सा सर्चिंग लेगा एंड ये जैसे ही थोड़ा सा आप लोगों को वेट करना है 10 से 15 सेकंड। जैसे ही आप लोग वेट करते हैं तो ये फिर से इसको ऑन करके आप लोगों को बैक आना है। जैसे ही आप लोग बैक आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क को ऑन कर देना है एंड अपने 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 नोटिफिकेशन बार में आना है एंड आप लोगों को यहाँ पर एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना है। जैसे ही आप लोग ऑन करेंगे तो फिर से आप लोगों को एयरप्लेन मोड को ऑफ कर देना है, बंद कर देना है। जैसे ही आप लोग बंद करेंगे तो अब आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो गया है। आप लोगों को अब कोई भी आपके फ़ोन लगाएगा या फिर फ़ोन आप लगाएंगे तो आपका आवाज़ आने या जाने लगेगा। तो आज की हमारी वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं एंड अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड लक, थैंक यू सो मच।